दोस्तों बहुत दुख के साथ बताना पड़ रहा है और ये वीडियो देख करके आपका रूह कांप जाएगा। पहले आप वीडियो देखिए। दोस्तों ये कोई फिल्मी सीन या तो अदर कंट्री का नहीं है, ये हमारे भारत के राज्य असम का है। अभी हेल्प की नीड है तो अभी कोई नहीं पहुंच रहा है। अभी कहाँ गए बजरंग दल, अभी कहाँ गए हिंदुओं का रक्षा करने वाले। अभी जब इस चीज़ में हेल्प चाहिए, अभी नीड है हेल्प की, ये लोग मर रहे हैं, कितनों का घर उजड़ गया है, अभी यहाँ कोई नहीं आ रहा है। अभी इन लोगों का हेल्प कोई नहीं कर रहा है। बताओ, ये है मानवता। देख लो आप।